हेलो फ्रेंड्स, तो आम बर्तमान टाटा एरेना अपार्टमेंट अच्छु। तो एलजी एसी आम 3टा इनस्टल करूँ। तो देखो आम आउटर को स्टाइल लगेचु। देखो 3टा तल उपर अच्छी। एवं जो रूम एसी लगी से तल थी, बाकी सेपट रूम 2टा ऊपर वाल मान रखाई। देखो पाइप लाइन को स्टाइल अच्छी, तो कौ पोजिशन अच्छी। तो ड्रेनेज पाइप देखो अलरेडी ये सिस्टम होता पानी ड्रेनेज रखाई। अलग रूम देखो पाइप लाइनटा बुल तले अंडर अंडे देखो ये 2टा एसी लगी।